अभी मैं हूँ लॉजिक्स सिटी सेंटर मॉल के पास। तो चलते हैं आज और इस मॉल का लुत्फ उठाते हैं। चलिए मेरे साथ। तो कैसा रहा इस मॉल का टूर, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हाँ, एनसीआर का जो भी मॉल है, यदि आप चाहते हो उसे देखना तो आप मुझे कमेंट में लिखें और मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ, मेरा हौसला बढ़ाने के लिए एक लाइक ज़रूर करें।